हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अपने अपाची 200 में विंडशील्ड इंस्टॉल कर सकते हैं। ये मैंने आज परचेज़ किया है। ये 200 अप्रॉक्स 200 रुपीज़ का आता है। आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ मैं। इसके साथ विंडशील्ड के साथ कुछ बोल्ट्स आते हैं, वॉशर हेड स्क्रूज आते हैं और रबर बुशेस आते हैं 3 और 2 क्लैम्प्स आते हैं। देख सकते हैं आप। ये रही सारी चीज़ें। ये रही बुशेस, ये स्क्रूज़, ये विंडशील्ड को क्लैंप पे लगाने के लिए, और ये 2 जो क्लैंप को मीटर असेंबली के साथ अटैच करने के लिए। और ये रहा विंडशील्ड। बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी, आप जैसे कि देख सकते हैं। अब इसमें रबर बुशेस को इंस्टॉल करना है। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल इसको स्क्वीज़ करके अंदर घुसाना पड़ेगा अच्छे से, तभी ये जाके फिट होगा। देख सकते हैं आप कैसे मैंने किया है। एक्चुअली एक हाथ से करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। इसे 3 साइड में मैं करके दिखाता हूँ। ये मैंने लगा दिए हैं बुशेस 2 और ये 3। अब इंस्टॉल कैसे करना है देखिए। ये मीटर के नीचे जो असेंबली है, ये कवर, इनमें 2 स्क्रूज आते हैं। तो इन 2 स्क्रू को आपको पहले रिमूव करना पड़ेगा। उसके बाद आपका नीचे का जो पैनल है मीटर का, वो निकल आएगा। ये मैंने रिमूव कर दिया है। और मीटर के नीचे का पैनल रिमूव करना है आपको। देख सकते हैं कैसे करना है। स्लोली जेंटली करना है आपको। रिमूव हो गया है। और इसके नीचे 3 स्क्रू होते हैं जो मीटर असेंबली को होल्ड किए रहते हैं। इन 3 बोल्ट को आपको रिमूव करना पड़ेगा एक 10 मिलीमीटर के स्पैनर से। तो मैंने रिमूव कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने रिमूव कर दिया है। अब क्लैंप को इंस्टॉल करना है। क्लैंप इंस्टॉल करने के लिए लेफ़्ट और राइट में होल दिए रहते हैं, देख सकते हैं आप। इन होल में आपको लगाना पड़ेगा। डोंट वरी, ये होल मीटर के लिए नहीं है। हाँ, हो गया। अब इसको इसमें वॉशर हेड वाला स्क्रू लगा के टाइट कर दीजिए। ये लेफ़्ट वाला हो गया। अब आते हैं राइट वाले पे। बहुत प्रॉब्लम होता है एक हाथ से करने में। ये राइट वाला है। जैसे कि हमने लेफ़्ट वाले में किया था, वैसे ही हम राइट वाले में भी करेंगे।
हो गया है लेफ़्ट और राइट वाला। अब नीचे के 3 बोल्ट को आपको टाइट करने पड़ेंगे वॉशर के साथ। हो गया, मैंने टाइट कर दिया 10 मिलीमीटर के स्पैनर से। अब मीटर को लगा देना है पूरा और मीटर के दोनों स्क्रू लगा देने हैं। उसके बाद आता है आपका विंडशील्ड। विंडशील्ड को इंस्टॉल करने के लिए पहले आपको विंडशील्ड को नीचे की तरफ प्रेस करना पड़ेगा, नीचे की तरफ प्रेस करना पड़ेगा। उसके बाद लेफ़्ट और राइट में ये देखिए, ये नीचे का जो बोल्ट है ये विंडशील्ड के नीचे के बुश में घुस जाएगा और लेफ़्ट और राइट के जो हैं उनमें स्क्रू लगेंगे। ये रहा। अगर ये वीडियो पसंद आई तो कृपया लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। धन्यवाद।